As this demonstration is asked for BSc students, so I will try to focus it more basic rather than advanced. And what can say, during this corona epidemic period, we all are supposed to continue our studies through online mode. Although it is difficult for us, we are new to such kind of platforms to have theoretical lectures or the laboratory demonstrations on online platform, but yet every methodology has some pros and cons. So for lab experiment, which we used to perform with physical object in a room known as laboratory, but here we will have some simulation kind of things, which was developed by 12 Indian universities and Indian Institute of Technologies, and they will be very helpful during this period to at least to understand the basic concepts and how the things are get connected and how they can work. So hence we will study photoelectric effect as a virtual platform constructed by Amrita University. So the aim or objective for our this photoelectric effect demonstration will be to understand the phenomena of photoelectric effect as a whole, number one, and number two, to draw a graph between photocurrent and applied potential for various intensities at constant frequency, and third, to draw a graph between photocurrent and applied potential for various frequencies at constant intensity. So first of all, सबसे पहले आपको understand करना पड़ेगा what is photoelectric effect and the terminology which are using here, photocurrent, what do you mean by applied potential, and how the intensities are varying, how the frequency get vary in our experiment, and how this photoelectric effect phenomena developed over time, what is historical background, and how the concepts come into the picture, because this photoelectric effect is first observed by Henry Hertz for light, then a theoretical description was given by Einstein using photonic concept, particle nature of light, and then it goes developed. So the apparatus used, if you are using if you are working with physical experiment, matlab physical lab mein agar aap jaake isko kar rahe hain, to aapke paas jo instruments hone chahiye, jo devices honi chahiye, wo devices hongi metal plate, koi metal aap jo use kar rahe hain wo metal plate, it may be sodium, it may be aur kuch ho sakte hain, this may be aapka ammeter hona chahiye to measure the current, you should have voltmeter to measure voltage, and a power supply, the power supply aap log use kar rahe hain, kitna power aapko use karna hai, with a variable means you should connect a resistor if it is stable power supply, or if it is variable it is okay. You should have different light sources. Different light sources ka meaning ye hai ki aap intensity vary kar pao. Intensity aapki relate karte hain aap kisi bhi bulb ki ya kisi bhi source ki intensity, uski power se relate karte hain. Power with a unit watt, कहते हैं ना 60 वाट का बल्ब है, 40 वाट का बल्ब है, तो कितने वाट का बल्ब है, इट गिव्स द इंटेंसिटी, इंटेंसिटी एंड फ्रीक्वेंसी मींस वेवलेंथ, एक तरीके से दीज आर एनालॉगस, फ्रीक्वेंसी एंड वेवलेंथ मींस कलर की बात कर रहे हैं आप, जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बात कर रहे हैं आप, तो इट इज ए स्पेक्ट्रम वेरीज फ्रॉम दिस गामा रे, देन एक्स रेज, देन इंफ्रारेड, देन विजिबल लाइट, and ultraviolet, and this is it is distributed. So the photoelectric effect is mostly observed for the visible light, which is known as color light, white light, and UV light. Hota sabke liye hai, it sabke liye aapko photoelectric effect observed hoga, but mainly jo significant aapko photoelectric effect observed hoga wo electromagnetic wave ke visible region aur UV region mein observed hoga. तो ये सब चीज़ें आपको चाहिए जब आप ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे हैं आपकी लैब में. बट व्हेन
वी आर डीलिंग विद वर्चुअल एक्सपेरिमेंट मीन्स ऑन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म और उसको ऑनलाइन या कंप्यूटर में उसको कर रहे हैं. देन यू नीड सम लिंक. दिस लिंक आर अवेलेबल विद डिफरेंट यूनिवर्सिटीज. सो हेयर वी यूज द अमृता यूनिवर्सिटी ने डेवलप किया है, वो लिंक हम यूज करेंगे उसके लिए. एंड दिस इज द लिंक वेर यू कैन गो. इफ यू क्लिक इट यू विल ओपन दैट लिंक ऑफ अमृता यूनिवर्सिटी वेर यू हैव टू लॉग इन फर्स्ट. इफ यू डोंट हैव लॉग इन पासवर्ड यू कैन जस्ट साइन अप. यू विल हैव इट इज फ्री टू लॉग इन. एंड आप ये भी कर सकते हैं, अगर आपका जीमेल अकाउंट है और फेसबुक अकाउंट है तो उससे भी आप इसमें लॉग इन कर सकते हैं. एंड ऑल्सो यू नीड ए फ्लैश प्लेयर. अगर आपके पास फ्लैश प्लेयर इंस्टॉल्ड नहीं है, वैसे ऑटोमेटिकली इंस्टॉल्ड आते हैं सारे ब्राउजर्स के साथ, अगर नहीं है देन यू हैव टू इंस्टॉल इट टू सी दिस सिमुलेशन पार्ट ऑफ फोटो लेक्टिंग. सो इफ यू टॉक अबाउट थ्योरी फ्रॉम वेयर द फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कम्स और वट इज द हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, तो आइडिया ये है कि मैंस आर वेरी क्यूरियस, ह्यूमन इज वेरी क्यूरियस. और जब से लाइट, सनलाइट और कैसी भी लाइट को देखे, वो हमेशा सही रहा है कि ये बहुत ही मिस्टीरियस सी चीज है. और उसकी लाइट को सूर्य भगवान मान के उसकी पूजा करते हैं, वो सब चीजें हैं. तो धीरे धीरे जब डेवलपमेंट हुआ तो जो साइंटिस्ट ने सोचा लाइट किस तरीके का मटेरियल है, क्या चीज है, तो सबसे पहले 1600 के अराउंड न्यूटन वाज़ द फर्स्ट टू गिव एनी आइडिया अबाउट लाइट. एंड ही टोल्ड दैट दिस लाइट इज नथिंग बट इट इज मेड अप ऑफ वेरी टिनी पार्टिकल्स. बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल्स से मिलकर ये लाइट बनी हुई है, और उनको कॉर्पस्कुलर उसने नाम दिया. और बहुत छोटे पार्टिकल, सो इट इज नॉन एज न्यूटन कॉर्पस्कुलर थ्योरी एट दैट टाइम. एंड इट वॉज सक्सेसफुली टू एक्सप्लेन दी रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट. जैसे देखा गया कि लाइट जो है वो किसी मीडियम से रिफ्लेक्ट हो रही है, आपकी इमेज दिख रही है, जैसे आप वाटर में देख रहे हैं या किसी ग्लास में देख रहे हैं, तो ऐसा क्यों हो रहा है. वो सारी चीजें जो उस समय तक नोन थी, वो सारी चीजें न्यूटन की कॉर्पस्कुलर थ्योरी से एक्सप्लेन हो गई. लेटर ऑन जब कुछ और नए एक्सपेरिमेंट आपके पास आए, जैसे इंटरफेरेंस फिनोमिना ऑब्जर्व किया गया लाइट के लिए, डिफ्रेक्शन फिनोमिना ऑब्जर्व किया गया, पोलराइजेशन फिनोमिना ऑब्जर्व किया गया, ये सारे फिनोमिना जो ऑब्जर्व किए गए उसके बाद किए गए, तो ये सारे फिनोमिना पर जब न्यूटन कॉर्पस्कुलर थ्योरी अप्लाई की गई, पार्टिकल से मिलकर लाइट बनी है, तो ये सारे फिनोमिना उससे एक्सप्लेन नहीं हो पाए. देन साइंटिस्ट लुक्स फॉर न्यू थ्योरी. तो एक नई तरीके की थ्योरी की आपको वो खोज की गई, सर्च किया गया कि नया एक क्या मेथोडोलॉजी हो सकती है, कॉन्सेप्ट हो सकता है जिससे ये सारी प्रॉपर्टीज भी एक्सप्लेन हो जाए उसके साथ, रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन प्रॉपर्टीज के साथ. तो हाइगेंस की वेव थ्योरी उस समय काफी पॉपुलर थी. हाइगेंस ने वेव थ्योरी दी थी, आपने पढ़ी भी होंगी. तो हाइगेंस वेव थ्योरी को जो अप्लाई किया गया लाइट के ऊपर, और ये कहा गया कि लाइट इज नॉट ए पार्टिकल, इट इज वेव, तो वो काफी सक्सेसफुल रहा वो कॉन्सेप्ट. दिस कॉन्सेप्ट वॉज अप्रिसिएटेड बिकॉज इट एक्सप्लेन द इंटरफेरेंस डिफ्रेक्शन पोलराइजेशन मीन्स सुपर पोजिशन प्रिंसिपल और सेकेंडरी सोर्सेस, सेकेंडरी वेव्स जो प्रोड्यूस होती हैं, वो सारे जो कॉन्सेप्ट थे वो सारे अच्छे से एक्सप्लेन हो गए इन्हें बेटर इन ए गुड वे. तो हाइगेंस वेव थ्योरी वॉज एस्टेब्लिश्ड आफ्टर न्यूटन्स कॉर्पस्कुलर थ्योरी. एंड बहुत लॉन्ग टाइम तक ये सब रहा, करीब 17th से 19th सेंचुरी तक. और उसके बाद इसमें और भी इसको पुख्ता गया, बिल्कुल प्रूफ किया गया. मैक्सवेल ने जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इक्वेशंस दी थी, चार इक्वेशंस थी इनकी, मैक्सवेल इक्वेशंस के नाम से जानते हैं हम. सो मैक्सवेल इक्वेशंस के बेसिस पे वन कैन कैलकुलेट द स्पीड ऑफ लाइट. आपको पता होगा कि अगर आपने मैक्सवेल की इक्वेशंस है उनसे आप वेव इक्वेशन लिख सकते हो, लाइट की वेव इक्वेशन लिख सकते हो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की इक्वेशन लिख सकते हो, और इक्वेशन से आप स्पीड निकाल सकते हो. क्योंकि वेव इक्वेशन में एक पार्ट आता है वेलोसिटी के लिए. मींस वेव्स क्या होती हैं, वेव्स आर जनरली ए डिस्टरबेंस इन स्पेस एंड टाइम. सो कोई भी चीज जो पोजिशन के साथ और टाइम के साथ फ्लक्चुएट कर रही है, तो आप ये कहेंगे वहां पर वेव है. अपने आप जा रहे हैं. सो ये जो है, ये
ये जो मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इक्वेशन है, इन्होंने ये बताया कि हाँ जो आइडिया था हाइगेंस का वेव थ्योरी का, इट इज वेल करेक्ट, इट इज करेक्ट। और जो स्पीड होगी लाइट की वो 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड निकल के आएगी। तो बहुत अच्छा चल रहा था 18 सेंचुरी में। तो जस्ट बिफोर 19th सेंचुरी इन 1886 ए साइंटिस्ट परफॉर्म सम एक्सपेरिमेंट। एक साइंटिस्ट थे हेनरी हर्ट्ज, वो कुछ एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे थे। उनका एक्सपेरिमेंट कुछ ऐसा था कि मेटल प्लेट पे डिफरेंट लाइट का मतलब मेरा है डिफरेंट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, डिफरेंट एनर्जी की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, मीन्स गामा रेज हैं, एक्स रेज हैं, इंफ्रारेड हैं, विजिबल है, अल्ट्रावायलेट हैं, ये सारी रेज जो डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज की, डिफरेंट डिफरेंट एनर्जीज की हैं, इन सबका जो इफेक्ट है वो प्लेट पर किस तरीके से होता है, मतलब प्लेट की डिफॉर्मेशन कैसे होगी अगर उन पर डिफरेंट लाइट डाली जाए। तो ये एक एक्सपेरिमेंट तो अलग तरीके का था, बट उसमें एक्सीडेंटली उन्होंने क्या देखा कि जैसे ही लाइट आपकी मेटल प्लेट पे गिर रही है तो आपका जो कनेक्टेड अमीटर है उसमें उसमें डिफ्लेक्शन आ रहा है, मीन्स एज द लाइट फॉल्स ऑन द मेटल सरफेस, बीच में वैक्यूम है और एयर है, मतलब कोई कनेक्शन नहीं है, बट उसके थ्रू भी आपका जो अमीटर है उसमें फ्लक्चुएशन शो करने लगा था। तो वो बहुत सरप्राइज हुए, और ये जो फ्लक्चुएशन था ये मोर परमानेंट था अल्ट्रावायलेट लाइट के लिए और विजिबल लाइट के लिए। किसका नंबर देना है? अच्छा, सो ये एक्सपर्ट, कौन प्लीज म्यूट योर माइक प्लीज, कनिष्ठा चौपर। प्लीज म्यूट योर सेल्फ। लिखिए भैया, कनिष्का सेवन चोपड़ा, एट 3 0 1। एट 3 0 1 9 0 4 0 6। ओके सो द एक्सपेरिमेंट इस तरीके से है, एक मेटल प्लेट आपके पास है, यू आर हैविंग वन मेटल प्लेट एंड द लाइट वाज शाइनिंग ओवर दिस मेटल प्लेट। व्हाट इज हैपनिंग दैट देयर इज ए करंट शोइंग इन द एमीटर। सो वो सरप्राइज हो गए, हर्ट्ज जो है दे गेट सरप्राइज दैट इफ दे आर नॉट कनेक्टेड हाउ द करंट इज फ्लोइंग इन द सर्किट। तो आइडिया ये लगाया गया कि स्पार्किंग जहां भी होती है, व्हाट एवर व्हेन एवर देयर इज स्पार्किंग, इट मींस दैट द इलेक्ट्रॉन्स आर एमिटेड, इलेक्ट्रॉन आर पासिंग थ्रू इन एयर और वैक्यूम। तो आपका ये कि इलेक्ट्रॉन पास हो रहे हैं, व्हेन द इलेक्ट्रॉन्स आर पासिंग देन देयर इज अ डिफ्लेक्शन इन एमिटर। तो ये जो कॉन्सेप्ट था, ये कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई, सो साइंटिस्ट वर ट्राइंग टू एक्सप्लेन दिस कॉन्सेप्ट बेस्ड ऑन दी वेव थ्योरी विच इज यूज टू एक्सप्लेन दी प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट एट टाइम इन 1886। सो हाउ सो ये जो एक्सपेरिमेंट था इसके कुछ उन्होंने ऑब्जर्वेशंस लिए। तो फर्स्ट वी डिस्कस दी ऑब्जर्वेशंस। तो ऑब्जर्वेशंस ये थे कि जैसे ही लाइट इंसिडेंट हो रही है, एज सून एज द लाइट इंसिडेंट ऑन दी मेटल प्लेट, द इलेक्ट्रॉन्स आर इजेक्टेड। सो देर इज नो टाइम लैग बिटवीन द शाइनिंग ऑफ लाइट ऑन द सरफेस, मेटल सरफेस एंड द एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, उसी समय हो रहेगा। सेकेंड ऑब्जर्वेशन ये था कि अगर फ्रीक्वेंसी कॉन्स्टेंट की जाए, लाइट की फ्रीक्वेंसी कॉन्स्टेंट की जाए, बट इट मीन दैट द कलर ऑफ लाइट इज कॉन्स्टेंट। इफ इट इज अल्ट्रा वायलेट ऑफ सर्टन फ्रीक्वेंसी, इट इज अल्ट्रा वायलेट लाइट, और इफ इट इज विजिबल लाइट, मैं सपोज वायलेट लाइट है, तो ये वायलेट लाइट को ही फिक्स किया जाए, बट द इंटेंसिटी को चेंज किया जाए। इंटेंसिटी चेंज करने मतलब है कि वायलेट कलर के ही आपके दो बल्ब हैं, अगर एक 60 वॉट का, एक 100 वॉट का है, तो 60 वॉट का बल्ब पहले यूज किया और फिर 100 वॉट का यूज किया, फिर 200 वॉट का यूज किया, तो देखें क्या इफेक्ट आता है।
तो ये पाया गया, ये ऑब्जर्व हुआ कि ऑन इंक्रीजिंग इंटेंसिटी, जैसे जैसे वोल्टेज आप बढ़ाते जा रहे हो कॉन्स्टेंट फ्रीक्वेंसी के लिए, एक ही कलर के लिए, तो फोटो करंट बढ़ रही है, तो जो जो डिफ्लेक्शन है एमीटर पे वो डिफ्लेक्शन ज्यादा आ रहा है। ऐसे ही सेकंड ऑब्जर्वेशन आप क्या कर सकते हो, आप ये कर सकते हो कि आपके जो इनपुट पैरामीटर है, एक तो बल्ब है, उसी बल्ब के लिए फिर आपने क्या किया कि इंटेंसिटी कांस्टेंट की, जो वॉटेज थी 60 वॉट का बल्ब है या 100 वॉट का बल्ब है, इसको कांस्टेंट रखा, और फिर आपने उसका क्या वेरी किया, उसका कलर वेरी किया। सपोज आपने पहले वायलेट लाइट यूज की 60 वॉट के लिए, फिर आपने येलो लाइट यूज की, फिर आपने रेड लाइट यूज की, तो डिफरेंट कलर्स यू आर यूजिंग मींस डिफरेंट फ्रीक्वेंसी और डिफरेंट वेवलेंथ यू आर यूजिंग। सो फॉर डिफरेंट वेवलेंथ व्हाट वाज फाइंडिंग दैट द स्टॉपिंग पोटेंशियल, एक नया टर्म आया स्टॉपिंग पोटेंशियल। स्टॉपिंग पोटेंशियल मींस अगर ये जो प्लेट है जहां पे इलेक्ट्रॉन रिसीव हो रहे हैं, इफ दिस प्लेट इज नेगेटिवली बायस्ड, इसको आप नेगेटिव बायस करो, तो जो इलेक्ट्रॉन यहाँ आ रहे हैं इनको ब्लॉक करने के लिए या इनको रोकने के लिए इस पे सफिशियंट नेगेटिव पोटेंशियल जो अप्लाई होगा। नेगेटिव क्यों, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स आर ऑफ नेगेटिव चार्ज और ये जो प्लेट है ये भी नेगेटिवली चार्ज है, तो नेगेटिव नेगेटिव विल मेक ए रिपल्सिव फोर्स, सो दिस प्लेट विल गिव ए रिपल्सिव फोर्स टू द इनकमिंग इलेक्ट्रॉन सो दैट दे विल स्टॉप एंड नो इलेक्ट्रॉन विल बी रिसीव बाई दिस प्लेट। तो कोई भी इलेक्ट्रॉन जिस पॉइंट पे, जिस पोटेंशियल पे, जितने पोटेंशियल पे रिसीव नहीं होता है, व्हाट इट मीन दैट दैट इज नोन एज स्टॉपिंग पोटेंशियल, मीन्स द मिनिमम नेगेटिव पोटेंशियल रिक्वायर्ड टू स्टॉप द इलेक्ट्रॉन्स टू कलेक्ट ऑन द रिसीविंग प्लेट, दिस इज स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो ये तीन ऑब्जर्वेशंस, नो टाइम लैग, ऑन इंक्रीजिंग इंटेंसिटी क्या हो रहा है, बाकी चीजें कॉन्स्टेंट करके, ऑन इंक्रीजिंग फ्रीक्वेंसी व्हाट इज हैपनिंग, तो ये ऑब्जर्वेशंस, मेन ऑब्जर्वेशंस रिकॉर्ड किए गए इस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक्सपेरिमेंट के लिए जो 1886 में हेनरी हर्ट्ज के द्वारा डिस्कवर्ड हुआ था एक्सीडेंटली। सो एंड इफ यू प्लॉट द ऑब्जर्वेशंस दे विल बी लाइक दिस, मीन्स दिस इज द फोटो करंट डिफ्लेक्शन इन द एमीटर, दिस इज द पोटेंशियल, रिवर्स पोटेंशियल मीन्स नेगेटिव पोटेंशियल अप्लाइड on the plate, receiving plate, and this intensity variation for constant frequency. Frequency constant ki hai, uske liye intensity 1, 60 watt suppose, intensity 2, 100 watt suppose, intensity 3, 200 watt suppose. So for different intensity, what we'll get that the same stopping potential is there, means to block the electrons to receive on the receiver plate is same, potential jo lagana pada hai, negative potential, wo same hai, but there are different photocurrents when potential is zero. अगर zero potential है तो आपके पास जो photocurrent की values है वो vary कर रही है intensity के साथ, ठीक है? और similarly here, if you change the frequency and keep the intensity constant, intensity मतलब what is आपने constant किए, आप light का color change कर रहे हैं, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ चेंज कर रहे हैं, देन फोटो करेंट एट जीरो पोटेंशियल, जीरो बायसिंग, जीरो नेगेटिव पोटेंशियल, आपके पास फोटो करेंट की वैल्यू सेम है, बट फॉर डिफरेंट फ्रीक्वेंसी यू विल गेट डिफरेंट स्टॉपिंग पोटेंशियल्स, आपके पास डिफरेंट डिफरेंट स्टॉपिंग पोटेंशियल, मतलब जो नेगेटिव पोटेंशियल आपको रोकने के लिए, जो जो इलेक्ट्रॉन है जो आ रहे हैं एमिट होकर, उनको स्टॉप करने के लिए जो नेगेटिव पोटेंशियल अप्लाई करना पड़ रहा है, उनकी वैल्यूज अलग अलग है। ये चीज थी ऑब्जर्व हुई, इसका मतलब ये है कि जो इलेक्ट्रॉन्स आपके एमिट हो रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉन आपके मेटल सरफेस से एमिट हो रहे हैं, उनकी काइनेटिक एनर्जी या उनकी एनर्जी डिफरेंट है डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज के लिए। सो वी कैन कंक्लूड दैट फॉर डिफरेंट फ्रीक्वेंसी द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द इमिटेड इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द सरफेस ऑफ मेटल विल बी डिफरेंट, एंड वी शुड अप्लाई डिफरेंट stopping potentials to stop them at the receiver plate. So this was the conclusion based on the variation of frequency. So I hope these three observations, now you can understand, no time lag, as soon as the light falls on the metal surface, the electrons are emitted. Number two, when you change, when you vary the intensity,
फॉर कॉन्स्टेंट फ्रीक्वेंसी द फोटो करेंट वैल्यूज इंक्रीजेज फॉर जीरो अप्लाइड नेगेटिव पोटेंशियल ऑन द रिसीवर प्लेट बट इट गिव्स यू ए सेम स्टॉपिंग पोटेंशियल फॉर ऑल द इंटेंसिटीज नंबर थ्री इफ यू वेरी द फ्रीक्वेंसी but the intensity is constant stopping potential positions are different we will have three stopping potentials for three frequencies three different frequencies vo1 vo2 and vo3 and for zero stopping potential applied to the plate we will get the same number of photo current same number of photo electrons collected on the receiver plate what it means that same photo current is there So these all figures are taken from these references. So based on wave theory, how wave theory explains these observations of photoelectric effect? Let's see. No time lag. So first observation was no time lag. So as a wave, one experiment was performed for sodium that एक sodium का surface लिया गया 1 meter square का and उसपे अल्ट्रावायलेट लाइट साइन की गई और ये देखा गया कि अगर सोडियम पे हम ऐसा करते हैं थ्योरेटिकल स्टडी थी तो उसके जो उसमें जो आउटरमोस्ट जो इलेक्ट्रॉन है उसको निकालने के लिए जितनी एनर्जी रिक्वायर्ड है वो और कितनी एनर्जी आपकी जो लाइट से सप्लाई हो रही है व्हेन यू कंसीडर इट एज ए वेव उन दोनों को कैलकुलेट किया गया तो बाय कैलकुलेशन इट वाज फाउंड दैट इट विल टेक अ मंथ ऑलमोस्ट ए मंथ एक महीना लगेगा आपको अगर आप लाइट फॉल कर रहे हो और सोडियम सरफेस जिसमें कि लूजली बाउंड इलेक्ट्रॉन होता है सबसे लूज इलेक्ट्रॉन होता है सो इट टेक 1 month टू एमिट 1 electron फ्रॉम द सोडियम सरफेस इफ यू सप्लाई एन अल्ट्रावायलेट लाइट ओवर इट सो एक महीना बट आपका जो एक्सपेरिमेंट है वो आपको कह रहा है कि नहीं एक महीना तो नहीं लगेगा इट इज नॉट लाइक दैट आपको इंस्टेंटेनियसली उसी समय बिल्कुल जैसे ही आपकी लाइट फॉल हो रही है ठीक उसी समय आपका इलेक्ट्रॉन एमिट हो जाना चाहिए और जो उसमें थ्योरी जो है हमारी जो हम जानते हैं कि लाइट क्या है लाइट इज अ वेव वही फैक्ट था उस समय तक 1886 तक कि लाइट वेव है और वेव के अकॉर्डिंग अगर आप उसको कैलकुलेट करेंगे तो देन इट विल कम्स आउट दैट विल टेक अ मंथ टू एमिट एन इलेक्ट्रॉन सो वी कैन से वेव थ्योरी फेल्स टू एक्सप्लेन दिस ऑब्जर्वेशन दैट नो टाइम लैग at least 1 month required to emit an electron from the metal surface for sodium surface. So, the first observation was not explained if we say light is a wave. Second, on increasing intensity at constant frequency, photocurrent increases, the second observation. So, what we are, हमारे पास input क्या है? Light is a wave. So if it is a wave, then wave का कुछ आपने curvy nature देखा होगा wave sine wave देखी होंगी cos wave कैसी होती हैं तो oscillate करती हैं main position के ऊपर और नीचे और उसके लिए आपने बताया होगा light consists of electromagnetic waves as given by Maxwell and the electric field are more strong as compared to the magnetic field then the wave जो आएगी आपकी wave को आप लिख सकते हो it is sine wave then you can write it equal to e naught sine omega t where this omega e equal to e naught sine omega t where e naught is the amplitude maximum displacement and e is the fluctuations in displacement over time so this type of wave equation can be given for a light wave because the fluctuating parameter is electric field and magnetic field the energy if this is the wave equation the energy of the wave will be half epsilon e square so epsilon to yahan pe main e isko show kar raha hu this is half epsilon e square theek hai so what it mean that when you increase the intensity kisi bhi wave ke liye aap sabko pata bhi hoga I is proportional to a square means intensity is proportional to amplitude square so intensity jo hai wo amplitude se related hai तो जब आप इंटेंसिटी बढ़ाएंगे तो एम्पलीट्यूड बढ़ेगा एम्पलीट्यूड बढ़ने का मतलब है कि आपका इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ना चाहिए एज पर इक्वेशन ऑफ लाइट वेव सो आपका जब इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगा तो आपकी क्या बढ़नी चाहिए हाफ एप्सिलॉन ई स्क्वायर क्या बढ़नी चाहिए वेव की एनर्जी
अगर ज्यादा एनर्जी बढ़ेगी तो जो इलेक्ट्रॉन एमिट हो रहे हैं उनकी एनर्जी ज्यादा होनी चाहिए, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल जो है वो डिफरेंट इंटेंसिटी के लिए डिफरेंट आनी चाहिए। बट हो क्या रहा है कि डिफरेंट इंटेंसिटीज के लिए सेम स्टॉपिंग पोटेंशियल आपको रिसीव हो रहा है, ऑब्जर्व हो रहा है। और यहाँ पे अगर वेव थ्योरी को हम लेके चल रहे हैं तो वेव थ्योरी हमसे ये कह रही है कि डिफरेंट इंटेंसिटीज के लिए आपके पास डिफरेंट एनर्जी के इलेक्ट्रॉन्स मिलने चाहिए और उन इलेक्ट्रॉन्स के लिए डिफरेंट स्टॉपिंग पोटेंशियल आपको मिलना चाहिए। बट दैट इज नॉट ट्रू विद द केस इफ यू अज्यूम लाइट इज अ वेव। सो सेकंड ऑब्जर्वेशन भी आपकी वेव थ्योरी एक्सप्लेन नहीं कर पा रही है। द थर्ड ऑब्जर्वेशन इज फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी मीन्स नंबर ऑफ वेव्स कंप्लीटेड, नंबर ऑफ वेव साइकल्स कंप्लीटेड इन अ यूनिट टाइम। दिस इज द डेफिनेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी। सो इफ द फ्रीक्वेंसी इज हाई द नंबर ऑफ वेव्स आर हाई, नंबर ऑफ साइकल्स आर हाई। फॉर मोर साइकल्स यू विल हैव मोर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। बट व्हाट हैपेंस दैट एट जीरो बायसिंग, एट जीरो अप्लाइड पोटेंशियल, जीरो स्टॉपिंग पोटेंशियल, सॉरी स्टॉपिंग, जीरो नेगेटिव पोटेंशियल ऑन द प्लेट, यू विल गेट डिफरेंट, you will get the same photocurrent, means same number of electrons, photoelectrons you can have for different frequencies. जबकि आपकी वेव थ्योरी कह रही है कि different frequencies के लिए यहाँ पे different photoelectrons होने चाहिए और photocurrent different होनी चाहिए। तो वेव थ्योरी बिल्कुल जस्ट एक रिवर्स पिक्चर आपको प्रेजेंट कर रही है जो आपके ऑब्जर्वेशन है। तो कोई भी ऑब्जर्वेशन जो हेनरी हर्ट्ज एक्सपेरिमेंट का था, जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक्सपेरिमेंट का था, वो कहीं से भी सेटिस्फाई नहीं हो रहा है अगर आप ये मान के चलते हो कि लाइट इज ए वेव। सो वन कैन से दैट वेव थ्योरी कैन नॉट एक्सप्लेन द फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट डिस्कवर्ड बाय हेनरी हर्ट्ज इन 1886। सो दिस वॉज ए कंक्लूजन। आफ्टर दैट द साइंटिस्ट वर्क्स टू एक्सप्लेन द फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एंड ए नंबर ऑफ थ्योरीज came to picture, but no theory gets successful to explain this photoelectric effect. Later on, in 1905, Albert Einstein, the most famous scientist of the world, so usne observe kiya, and he was also watching the idea of Planck, where the Planck introduced a concept of bundle of energy or quanta or phonon for lattice vibrations, the vibrations which is happening in a solid, in the atom, inside solid, among the atoms. Means Planck idea ye tha ki agar aapke paas number of atoms hai and you supply some energy from one end, what is happening that the atoms are vibrating, and if you supply the energy, the vibrational frequency get increased and the energy supplied to the nearby atom will be in terms of packets. So energy supply hai, the energy supply to nearby atoms is not continuous, it will be in the form of packets, and these packets in this context is known as phonons, and the energy of phonon is hf, where f is the quanta of, f is the frequency of lattice vibration. So ye idea Planck ka tha, and this idea was workable to explain the behavior of solid to supply the thermal energy or any type of energy from one end, and it, how it is propagate, how it is goes from one end to another end. So that concept was Planck, was visualized by Einstein, and he at the same time he was having the problem of Henry-Hertz photoelectric effect. So what he did, he applied the Planck concept on to explain the photoelectric effect experiment. So he told that light is not a wave, it consists of, it is made up of small bundle of energy, and the energy is hf. hf means, h is a Planck constant introduced by Planck earlier, and f is the frequency of रेडिएशन। फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की जो फ्रीक्वेंसीज हैं, बिकॉज यू नो दैट लाइट हैविंग डिफरेंट वेवलेंथ, सो दे आर हैविंग डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज एज वेल। फ्रीक्वेंसी इज सी अपॉन स्पीड ऑफ लाइट अपॉन वेवलेंथ ऑफ द लाइट। सो
ही इंट्रोड्यूस दैट लाइट जो आ रही है वो लाइट वेव नहीं, वेव के फॉर्म में नहीं आ रही है, वो लाइट आ रही है पार्टिकल्स के फॉर्म में, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, और हर एक पार्टिकल की जो एनर्जी है वो इस फॉर्मूले से गवर्न होती है, HF से. एंड सेकेंड पॉइंट वॉज इंट्रोड्यूस दैट द मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड टू अमिट एन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द मेटल सर्फेस, क्योंकि आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो मेटल के साथ मेटल सर्फेस पे बाउंड है, तो बाउंड है तो कुछ उसमें बाइंडिंग एनर्जी होगी, दैट बाइंडिंग एनर्जी जो है उसकी कुछ वैल्यू होगी, एंड दैट वैल्यू इज नोन एज वर्क फंक्शन, एंड वर्क फंक्शन को भी इक्वेट किया एच एफ नॉट से, एफ नॉट इज नोन एज ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी. तो वर्क फंक्शन मींस द मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड टू एमिट एन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द मेटल सर्फेस is equivalent to HF naught. F naught is the threshold frequency, minimum frequency required to emit the electron from the metal surface. तो ये तो concept लिए, and he told that जो electron आपके निकल रहे हैं, अगर आपका जो incident photon है, incident energy, incident light है, उसकी energy HF है, और ये जो energy है ये minimum energy required है जो electrons को emit करने के लिए metal surface से, अगर इन दोनों का डिफरेंस लिया जाए तो वो एनर्जी आपकी जो एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स हैं जिनको आप फोटो इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी होगी. सो द काइनेटिक एनर्जी ऑफ एमिटेड इलेक्ट्रॉन विल बी द डिफरेंस बिटवीन द इंसिडेंट फोटोन एनर्जी माइनस वर्क फंक्शन. सो दिस इक्वेशन वॉज गिवन बाई आइंस्टीन दैट काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन विल बी द इंसिडेंट फोटोन एनर्जी माइनस द वर्क फंक्शन. What it means that he relate the kinetic energy of electrons to the frequency of the light. And अब जो kinetic energy आपको मिली है, जो kinetic energy आपकी है वो kinetic energy से electron जा रहा है, तो जो आपको metal plate है जहां पे उसे collect होना है और circuit में current flow करनी है, तो उसको stop करने के लिए जो energy चाहिए होगी दोनों प्लेट के बीच में, पोटेंशियल डिफरेंस आप लगाएंगे, नेगेटिव एनर्जी रिक्वायर्ड टू स्टॉप द इलेक्ट्रॉन विल बी इक्विवेलेंट टू द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द फोटो इलेक्ट्रॉन्स. सो ये काइनेटिक एनर्जी फोटो इलेक्ट्रॉन विल बी इक्वल टू द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द प्लेट्स, एंड न्यू नॉट जस्ट दिस इज द पोटेंशियल जस्ट रिक्वायर्ड टू स्टॉप द इलेक्ट्रॉन टू रिसीव एट द रिसीवर प्लेट. सो ये जो वी नॉट है इसको आप कहते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल, दिस इज नोन एज स्टॉपिंग पोटेंशियल. सो ये आइंस्टीन अप्रोच आई, देन उसके बाद फिर बहुत सारे लोगों ने इसको सपोर्ट किया. कॉम्पटन वाज द सेकंड हैव कॉम्पटन एक्सपेरिमेंट टू सपोर्ट दिस फोटोन पिक्चर या पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट, एंड देन पेयर प्रोडक्शन एंड मैनी एक्सपेरिमेंट वाज डन आफ्टर दैट इन सपोर्ट ऑफ वेव, इन सपोर्ट ऑफ पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट. तो ये कहा गया कि जो 1800 तक, 18th सेंचुरी तक आपकी जो लाइट थी वो वेव करेक्टर शो कर रही थी, वो 1900 इरा में आते ही वो पार्टिकल नेचर शो करने लगी. तो ये कैसे, अब इस पे काफी वो बहस चलती रही कि अब क्या है एक्चुअल में. आप ये भी कह रहे हो कि इट इज अ वेव, और आप ये भी कह रहे हो इट इज अ पार्टिकल, तो व्हाट इज दिस, इट इज अ वेव और पार्टिकल. सो अभी तक देयर इज नो एक्सप्लेनेशन, नो आंसर वॉज गिवन बाय एनीवन. And the field is open. If someone has some idea and can have answer, he will definitely get a Nobel Prize for explaining the nature of light. So at least Einstein, जो last time पे जब मरने के उसपे था, last time पे अपने bed पे पड़ा हुआ था, still he was saying that मेरी पूरी life निकल गई, but I cannot जो है मैं अभी तक बता नहीं पाया हूँ. I cannot have an idea about light. Whether it is a particle or it is a wave. So I must say, मैं कहना चाहूँगा that it is not a particle nor a wave. And many applications, जो आइंस्टीन का आइडिया था उसमें काफ़ी applications भी हुई, solid state study करने के लिए काफ़ी experiment develop भी हुए, photo emission spectroscopy है, angle resolved photo emission spectroscopy है, XPS spectra हैं, वो काफ़ी सारे experimental devices और फिनोमिना आप देखते हो, फोटो सेल, फोटो डायोड, LEDs और ये सब चीजें, बहुत सारे कॉन्सेप्ट, कुछ पोर्शन आपको डेवलपमेंट ऑफ लेजर एंड बहुत सारी R&D, बहुत सारी चीजें इसके ऊपर डेवलप हुई. एंड
Due to this, he was awarded 1921 Nobel Prize for photoelectric effect and not for his famous work on relativity. तो कोई पूछे आपसे कि आइंस्टीन को नोबेल प्राइज किस चीज के लिए मिला, तो इट्स नॉट फॉर रिलेटिविटी, इट इज फॉर फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट, बिकॉज दिस फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट एक्सपेरिमेंट, फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट आइडिया एंड इट्स एक्सप्लेनेशन, इसने काफी कुछ ह्यूमन लाइफ को काफी इम्पैक्ट किया इन ए पॉजिटिव वे, बहुत सारी डिवाइसेस बनी, मेथोलॉजी बनी, एंड इट इज नॉन एज वन ऑफ द ग्रेट एक्सपेरिमेंट एंड एक्सप्लेनेशन for all time. So how this idea of Einstein was able to explain photoelectric effect. So first wala jo part hai, first observation tha, main bar bar repeat kar raha hu, first observation tha no time lag. So there is no time lag, koi time lag nahi tha. Aisa kabhi ho sakta hai, it can be only possible when two particles can interact, can collide. अगर दो पार्टिकल कोलाइड कर, सपोज आप ले लीजिए दो बॉल्स ले लीजिए और दो स्टोन ले लीजिए, दो स्टोन आ रहे हैं और आपस में कोलाइड कर रहे हैं, टकरा रहे हैं, तो हाउ मच टाइम इट विल टेक टू ट्रांसफर द एनर्जी फ्रॉम वन पार्टिकल टू अनदर पार्टिकल, इट विल टेक वन मंथ, यू एब्सोल्युटली से नो, इट इज द प्रोसेस विच विल डन इंस्टेंटेनियसली, उसी समय हो जाएगा, जैसे ही कोलाइड करेंगे ठीक उसी समय एक पार्टिकल की एनर्जी दूसरे पार्टिकल की में मूव कर जाएगी या सप्लाई हो जाएगी. सो अब जो पहला कॉन्सेप्ट था दैट लाइट कंसिस्ट ऑफ बंडल ऑफ एनर्जी एज फोटॉन्स, मींस लाइट कंसिस्ट ऑफ पार्टिकल्स. तो अगर आप पार्टिकल मान के चल रहे हो लाइट को, लाइट इज अ पार्टिकल एंड देयर इज इलेक्ट्रॉन व्हिच इज अनदर पार्टिकल, सो इट इज अ पार्टिकल पार्टिकल इंटरेक्शन एंड द सप्लाई ऑफ एनर्जी विल हैपन विदाउट टेकिंग एनी टाइम. So there is no time lag. It was explained if it is particle-particle interaction. It is well, then okay. Second, on increasing intensity, at constant frequency, photocurrent increases. So अब आपसे ये कहा जा रहा है कि अगर intensity increase हो रही है, तो photocurrent increase होनी चाहिए for a constant potential, negative potential, zero stopping, zero negative potential on the plate. So ये भी ठीक है. अब इंटेंसिटी की बात अगर आप करें, इफ यू आर टॉकिंग अबाउट इंटेंसिटी, तो इंटेंसिटी ऑफ पार्टिकल, सपोज कोई आर्मी की बात कर लीजिए, कहीं आर्मी कहीं से आ रही है, तो आर्मी की इंटेंसिटी आप कैसे बताएंगे? आर्मी की इंटेंसिटी आप ऐसे बताएंगे कि हाउ मेनी नंबर ऑफ जो सोल्जर्स हैं वो कितने सारे हैं पर यूनिट एरिया में. अगर एक आपने एरिया ले लिया उसका 1 किलोमीटर, तो 1 किलोमीटर में अगर 1000 सैनिक हैं और 1 किलोमीटर में अगर 10,000 सोल्जर्स हैं, तो किसकी इंटेंसिटी ज्यादा होगी? यू कैन आंसर इजीली दैट इन 1 किलोमीटर इफ द नंबर ऑफ सोल्जर्स आर 10,000, वी कैन से द इंटेंसिटी इज हायर एज कम्पेयर टू द नंबर ऑफ सोल्जर्स आर 1,000 इन 1 किलोमीटर एरिया, 1 किलोमीटर स्क्वायर एरिया. सो लाइकवाइज इफ वी आर टॉकिंग अबाउट दिस फोटोन, लाइट इज ए फोटोन, तो फोटोन्स अगर ज्यादा है, बट इन दैट इंटेंसिटी ज्यादा है पर यूनिट एरिया और पर यूनिट पर सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया, और कोई भी एक यूनिट एरिया में अगर नंबर ऑफ फोटोन्स ज्यादा है, बट इन मीन दैट इंटेंसिटी इज हाई. और जितने ज्यादा फोटोन्स होंगे द प्रोबेबिलिटी ऑफ एमिटिंग द इलेक्ट्रॉन्स विल बी हाई. सो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एमिटेड इज प्रोपोर्शनल टू द नंबर ऑफ फोटोन्स incident on the metal surface. ये कुछ ऐसा ही हुआ जैसे आम का पेड़ है, आजकल आम लगे हुए पेड़ों में, और आपके पास स्टोन्स हैं, तो आपको आम उसमें से ड्रॉप करने हैं. आप अगर ज्यादा पत्थर थ्रो करेंगे तो ज्यादा आम के नीचे ड्रॉप होने की चांसेस ज्यादा हैं, और कम अगर आपके पास स्टोन्स हैं तो कम आम के होने की प्रॉबिलिटी ज्यादा है. तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, जस्ट लाइक नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एमिटेड विल बी प्रोपोर्शनल टू द नंबर ऑफ फोटॉन्स, इंटेंसिटी ऑफ द इनकमिंग रेडिएशन. तो ये जो कॉन्सेप्ट था, ये जो आइडिया, ये जो ग्राफ आ रहा था, इफ योर इंटेंसिटी इज हाई, सो नंबर ऑफ तो जो चांसेस हैं वो बढ़ जाएंगे कि नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो एंड द करंट, फोटो करंट विल बी हायर. सेकेंड थर्ड ऑब्जर्वेशन है ऑन फ्रीक्वेंसी वेरिएशन. अगर फ्रीक्वेंसी वेरी कर रहे हैं आप,
तो फ्रीक्वेंसी को आइंस्टीन ने कोरिलेट किया काइनेटिक एनर्जी के साथ. सो यू कैन से इफ यू आर इंक्रीजिंग द फ्रीक्वेंसी, व्हाट यू आर इंक्रीजिंग, यू आर इंक्रीजिंग द काइनेटिक एनर्जी. सो मोर काइनेटिक एनर्जी मीन्स मोर स्टॉपिंग पोटेंशियल आर रिक्वायर्ड. तो थर्ड वन, थर्ड ऑब्जर्वेशन विल बी एक्सप्लेन्ड और सेटिस्फाइड इफ यू चूज द पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट. सो दिस वॉज द थ्योरी, वट इज फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट, हाउ इट गेट डेवलप्ड एंड हाउ इट इज एबल टू एक्सप्लेन द एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन. नाउ वी विल प्रोसीड हियर हाउ द एक्सपेरिमेंट, हाउ द ऑब्जर्वेशन विल बी टेकन यूजिंग दिस वर्चुअल लैब. तो फॉर दैट फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू गो इन द गिवन लिंक ऑफ अमृता यूनिवर्सिटी is here, this one, and after going this you can log in with your Gmail ID or your Facebook ID, or you can make your own account on this. It is free of cost. And then to isko link jab jayenge to aapko kaisa dikha dega, I will show you. So it is like that. So you will get this type of experiment of photoelectric effect, and this is the theory which we have discussed. What was the theory, how it is happening, what was the equation, Einstein equation, and all this stuff is here. And also you will get the procedure one by one. And if you have any query, if you think that you understand each and everything, so have a self evaluation that how much you understand the theory about photoelectric effect. So there are some multiple choice questions. You can attempt these questions and understand the theory in a more better way. Then you can go for simulators. Simulator is just your physical experiment. So we have to log in with your mail ID. You can also log in with your Google account, Yahoo account, or Facebook account. Also, you can create your own account from here. It is free. So I am having my account. This is this, and the password I am typing. Okay. So sometimes you will face this problem ki your flash player is not working and this. So agar aap isko click karenge to aapke paas ye aayega, or what you can say, you can also do go in the setting. Side settings. इसमें जाके आप कर सकते हैं फ्लैश प्लेयर आस्क डिफॉल्ट, इसको अलाउ कर दिया यहाँ से. Then when you enable your flash player from the settings, you will get these instruments for photoelectric effects. So what are these? This is a light source, and iski aap frequency vary kar sakte, intensity vary kar sakte, and the keys are given here, and this metal surface. ये मेटल सरफेस है, ये फोकस करेगा, एंड दिस मेटल सरफेस मींस लाइट इज अलाउड टू फॉल ऑन दिस मेटल सरफेस. और ये वोल्टमीटर है,
हाउ मच वोल्टेज यू हैव अप्लाइड, नेगेटिव पोटेंशियल जो आप अप्लाई कर रहे हैं प्लेट पे वो कितना आप दे रहे हैं, एंड दिस इज द फोटो करेंट, दिस इज द वैल्यू ऑफ फोटो करेंट, हाउ मच फोटो करेंट यू विल हैव, यू आर हैविंग. सो वी कैन स्टार्ट बाई चूजिंग. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू चूज योर मेटेरियल, whether it is copper, whether it is sodium, zinc, platinum. So here we choose sodium as our metal surface. Sodium is our metal surface. Then number two, we have to choose our area of plate. Means ये जो प्लेट एरिया है आप कितना रखना चाह रहे हैं इसको. सो आप इसको वेरी कर सकते हैं 0.1 से 0.5 तक. सो वी चूज टू वेरी टू फिक्स इट एज 0.1 सेंटीमीटर स्क्वायर स्मॉल एरिया. इनफैक्ट intensity of the source light, intensity of the source light can be varies from 1 watt per meter square to 30 watt per meter square. So you can choose your desired intensity of the incident light, incident radiation. Voltage here, voltage jo hai wo aapki yahan se vary hogi. It can goes, it is a negative potential applied, hence it is minus 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.4, up to minus 10 volt. You can vary your voltage. Wavelength of light means frequency of light, because both are similar things. So you can vary your wavelength from 100 nanometer to 750 nanometer. 750 nanometer is the wavelength of last wavelength of visible light for red color. And 100 is starting point of ultraviolet light. So it is a region of electromagnetic wave of ultraviolet to visible region. So you can vary your wavelength from ultraviolet to visible region anywhere. So these are the instruments and these are the variable parameters. So to perform experiment, you have to switch on light. And you are seeing that the light is falling on the metal surface. If you change the wavelength, like this, you can also see the color of the light is going to change. This, if you change this potential, the values are coming here, the negative potential applied, like this. If you change the intensity, so how much intensity you are having for your instrument, for your light source is this. And we fix the area of the plate for the whole experiment. So the first experiment, first observation will be the change in intensity for constant frequency. So we are not having frequency, so we will fix our wavelength here. So we fix our wavelength first at suppose 350 nanometer. And you can calculate the equivalent frequency for this wavelength. Is wavelength ke liye aap equivalent frequency nikal sakte ho. That will be C upon lambda. Or lambda is 350 nanometer and C is speed of light 3 into 10 power 8 meter per second. And this is your intensity. You can vary 5, 10, 15. So we will vary for only three intensities, 5, 10, 15, right? So first of all, we have to draw a table to observe the observations. So आपकी जो tables रहेंगी वो इस तरह की रहेंगी. First table कहाँ है मेरा PowerPoint? ये this one. So your observation table will be like this. First of all, you have to choose material. सो मटेरियल आप कौन सा चूज कर रहे हैं वो लिख लीजिए. वी आर चूजिंग सोडियम फॉर करंट एक्सपेरिमेंट. हाउ व्हाट इज द प्लेट एरिया, वी आर चूजिंग 0.1 सेंटीमीटर स्क्वायर एज शोन. व्हाट इज द वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी, कांस्टेंट वेवलेंथ और कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी. तो वी फिक्स्ड इट एट 350 नैनोमीटर. तो हम उसको 350 नैनोमीटर पे कर रहे हैं. अब आपके पास ये है, आप वोल्टेज वेरी करेंगे और इसमें फोटो करेंट को नोट किया जाएगा. You vary the voltage 0.1, 0.2, 0.3 volt, 0.4 volt, 0.5 volt, 0.6 volt, and the current
विल बी नोटेड फॉर डिफरेंट इंटेंसिटी. सपोज फॉर फर्स्ट पहले क्या आप करेंगे 5 वॉट पर मीटर स्क्वायर के लिए नोट करेंगे, फिर आप नोट करेंगे 10 वॉट पर मीटर स्क्वायर के लिए, एंड देन यू विल नोट फॉर 15 वॉट पर मीटर स्क्वायर के लिए. सो मैं चाहूंगा कि आप ऑब्जर्वेशन टेबल बना लें, तो जैसे जैसे ऑब्जर्वेशन हम नोट करते रहेंगे यू कैन ऑल्सो आप भी नोट करते रहेंगे साथ में. एक टेबल बना लीजिए अपनी कॉपी में, रफ कॉपी में, और फिर हम स्टार्ट करते हैं एक्सपेरिमेंट कैसे होगा. ठीक है, हो गया होगा सर. ये लीजिए, ये एप्रोक्सिमेट, दिस इज योर एक्सपेरिमेंट. सो वी हैव चूज सोडियम मटेरियल, कि सोडियम मेटल यूज कर लिया हमने, एंड इसका एरिया हमने 0.1 सेंटीमीटर स्क्वायर ही रखा है. इंटेंसिटी ऑफ लाइट हम वेरी करेंगे, अप्लाइड पोटेंशियल वेरी करेंगे, फोटो करंट नोट करेंगे, एंड वेवलेंथ को हम फिक्स रखेंगे पहले एक्सपेरिमेंट के लिए 350 नैनोमीटर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल चूज वन इंटेंसिटी, सपोज 5 वॉट पर मीटर स्क्वायर, राइट. सो आपको क्या करना है, अब इसको वेरी करना है. जीरो पे, जीरो वोल्ट, जीरो नेगेटिव पोटेंशियल ऑन द रिसीवर प्लेट, आपकी जो फोटो करंट है दैट फोटो करंट इज 2.50 × 10⁻⁶. तो द करंट इज कमिंग इन माइक्रो एम्पियर, ये करंट माइक्रो एम्पियर में आ रही है, तो इट्स 2.5 माइक्रो एम्पियर यू आर गेटिंग फॉर 5 वॉट पर मीटर स्क्वायर इंटेंसिटी एंड फॉर जीरो अप्लाइड पोटेंशियल. तो वी फिक्स इट फर्स्ट, तो हम इसको फिक्स करते हैं यहां पे, ये इसको फिक्स करते हैं 5, एंड वी वेरी इट फ्रॉम 0.1 वोल्ट, 0.2 वोल्ट, 0.3 वोल्ट, 0.4, 0.5, 0.6 एंड सो ऑन. और इंटेंसिटी जो आती रहेगी उसे यहां नोट डाउन करते रहेंगे. सो आपका जो जीरो पे है 2.5, ये आपका आया है 2.5 माइक्रो एम्पियर, देन इट डिफरेंट वोल्टेज 0.1 वोल्ट, नेगेटिव 0.1 वोल्ट, यू विल गेट 2.46 माइक्रो एम्पियर, देन इट इज 2.46 माइक्रो एम्पियर, एंड देन 4.3, सॉरी ये आपका जीरो से स्टार्ट होगा, ये मिस्टेक होगी आपकी, ये जीरो से स्टार्ट होगा, तो 0.1, 0.2, 0.3, 0.4 एंड 0.5, एंड देन ऐसे ही आपको ये चेंज करना है. फिर 0.2 इसको कर लीजिए नोट, इट इज 2.33 माइक्रो एम्पियर, 0.4 इट इज 1.88 माइक्रो एम्पियर, 0.5 इट इज 1.61 माइक्रो एम्पियर, इस -0.6 इट इज 1.33 माइक्रो एम्पियर, 0.7 माइनस इट इज 1.07, 0.8 इट गोज टू जीरो. तो ये वैल्यूज आपको मिली 0.8 तक. तो 0.8 मींस इट इज स्टॉपिंग पोटेंशियल, 0.8 कैन बी रिफर्ड एज स्टॉपिंग पोटेंशियल फॉर इंटेंसिटी 5 वॉट पर मीटर स्क्वायर एंड वेवलेंथ 350 नैनोमीटर एंड फॉर सोडियम विद एरिया ऑफ द प्लेट इज 0.1 सेंटीमीटर स्क्वायर. सो दिस इज स्टॉपिंग पोटेंशियल. एंड दिस सिमिलर ऑब्जर्वेशन विल बी डन फॉर 10 वॉट पर मीटर स्क्वायर इंटेंसिटी. अगेन वी विल स्टार्ट विद जीरो, कितना आ रहा है जीरो, 5. सो वी विल राइट 5 माइक्रो एम्पियर, -0.1 इट इज 4.91, -0.2
माइनस पॉइंट थ्री, माइनस पॉइंट फोर, माइनस पॉइंट फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन. माइनस वन पे जीरो है, माइनस पॉइंट नाइन पे आपको मिला 1.26, अब माइनस वन पे जीरो मिला. ठीक है, और फिर आप करेंगे इसको फिर से बढ़ा दीजिए 15 वॉट पर मीटर स्क्वायर इंटेंसिटी नाउ, एंड अगेन वी विल गो लाइक दिस 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 8, 9, 0.1, 1.10. तो ये ऑब्जर्वेशंस आपको मिले. अगर आपने ये ऑब्जर्वेशन नोट कर लिए तो ये ऑब्जर्वेशंस जो आपके हैं, ये ऑब्जर्वेशंस ये रहे, ये मैंने पहले से करके रखे हैं. तो आपके ऑब्जर्वेशन इस तरीके के आए, वोल्टेज वेरी किया आपने 0, 0.1, 0.2, दिस इज नेगेटिव वोल्टेज एक्चुअली, यू कैन अंडरस्टैंड दैट इज नेगेटिव पोटेंशियल अप्लाइड ऑन द प्लेट. सो जीरो पे ये है, 0.1 पे 5 वाट पर मीटर स्क्वायर के लिए, 10 वाट पर मीटर स्क्वायर के लिए, 15 वाट पर मीटर स्क्वायर के लिए, ये आपके ऑब्जर्वेशन आए. नाउ यू कैन प्लॉट इट, अब आप इसको प्लॉट कर सकते हो. इफ यू आर हैविंग, आपको ये ग्राफ पेपर पे करना है तो यू कैन चूज द एक्सिस. एक्स एक्सिस पे आप लिखेंगे वोल्टेज, नेगेटिव वोल्टेज अप्लाइड. वाई एक्सिस पे आप लिखेंगे फोटो करेंट, और आपके पास तीन डिफरेंट इंटेंसिटी के लिए वेरिएशन आएंगे. और आप ऐसा भी कर सकते हैं, इसको एक्सेल में प्लॉट कर सकते हैं, ओरिजिन में प्लॉट कर सकते हैं. देयर आर डिफरेंट सॉफ्टवेयर फॉर प्लॉटिंग द ग्राफ्स. तो वंस यू प्लॉट द ग्राफ्स, दीज रीडिंग्स कम्स आउट लाइक दिस. सो आप देख रहे हैं कि वही जो आइडिया था, जो ऑब्जर्वेशन था, वो ऑब्जर्वेशन फोटोइलेक्ट्रिक के लिए आपको यहाँ पे मिल रहा है कि फॉर डिफरेंट इंटेंसिटीज, ये सबसे कम इंटेंसिटी है, फिर उसके ज्यादा इंटेंसिटी, फिर उसके ज्यादा इंटेंसिटी. जितनी ज्यादा इंटेंसिटी होगी, द मोर एंड मोर इंटेंसिटी, द मोर एंड मोर फोटो करेंट विल बी देयर एट जीरो नेगेटिव पोटेंशियल. ये पोटेंशियल वेरी कर रहा है तो यहाँ पे जीरो वैल्यू है. जीरो वैल्यू पे आपका जो फोटो करंट है वो मैक्सिमम है, मैक्सिमम इंटेंसिटी के लिए. जैसे जैसे इंटेंसिटी कम होती जाएगी, फोटो करंट की वैल्यू कम होती जाएगी. बट ऑल आर हैविंग विद सेम स्टॉपिंग पोटेंशियल, एक ही पोटेंशियल पे ये जा रहा. थोड़ा सा यहाँ पे वो मिस्टेक आ रही है, बट ऐसा वो उनमें टेक्निकली प्रॉब्लम हो सकती है उसमें. बट ऑल विल स्टॉप एट द सेम पॉइंट, means no electron will flow for a particular negative potential and this potential is known as stopping potential. अब जो आपका second observation है, sorry, आपको second observation है, उस observation के लिए आप क्या करेंगे? अब आपको vary करनी है wavelength और constant करनी है intensity. मटेरियल हम वही रख रहे हैं सोडियम, जो एरिया ऑफ द प्लेट है वो 0.1 पे ही रखा है हमने, फिक्स रखा है. तो इंटेंसिटी हम रख दे रहे हैं 10 वाट पर मीटर स्क्वायर. इंटेंसिटी हम उसको फिक्स कर देंगे, वी विल नॉट वेरी द इंटेंसिटी. नाउ वी विल प्लॉट बिटवीन वोल्टेज अप्लाइड एंड फोटो करेंट फॉर डिफरेंट थ्री वैल्यूज ऑफ वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट. सो इसका जो आपका ग्राफ बनेगा उस तरीके का. मटेरियल सोडियम, प्लेट एरिया 0.1 सेंटीमीटर स्क्वायर, इंटेंसिटी आपने फिक्स कर ली 10 वाट पर मीटर स्क्वायर, एंड फॉर थ्री वेवलेंथ्स, फर्स्ट वन इज 350 नैनोमीटर, इट इज 350 नैनोमीटर, सेकेंड वन इज 400 नैनोमीटर, एंड थर्ड वन इज 450. तो हम मिल नहीं पाया, तो 452, और यहाँ भी हमें साथ मिल नहीं पाएगा, 352 था. ओके, तब मिल जा रहे. ठीक है, दीज थ्री वेवलेंथ, अगर आपकी वेवलेंथ कम है तो आपकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी, बिकॉज दे आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल.
452 के लिए आपकी जो फ्रीक्वेंसी है वो आएगी 6.64 × 10^14 GHz 14 Hz। 452 वेवलेंथ सॉरी 400 वेवलेंथ के लिए, 400 नैनोमीटर वेवलेंथ के लिए आपकी फ्रीक्वेंसी निकल के आएगी 7.5 × 10^14 Hz। 350 वेवलेंथ नैनोमीटर वेवलेंथ के लिए आपकी फ्रीक्वेंसी निकल गई 8.57 × 10^14 Hz। तो ये आपकी तीन फ्रीक्वेंसी यहाँ लिख दी गई है। ये जो पहला है दिस इक्वल टू 452 नैनोमीटर, सेकेंड वन इज फॉर 400 नैनोमीटर, थर्ड वन इज फॉर 350 नैनोमीटर। सो 350 नैनोमीटर वाला आपने ऑलरेडी यहाँ पे कर रखा था, यहाँ पे जो ऑब्जर्वेशन आए थे आपके 10 वॉट पर मीटर स्क्वायर में, सेम मटेरियल है, सेम एरिया है, सेम वेवलेंथ है, तो यू कैन कॉपी और द सेम वैल्यू यू विल गेट फॉर हेयर। सो नाउ यू हैव टू टेक ऑब्जर्वेशन फॉर 400 नैनोमीटर एंड 450 नैनोमीटर, और यू कैन से 7.5 × 10^14 Hz एंड 6.64 × 10^14 Hz, इनके लिए ऑब्जर्वेशन आपको लेने पड़ेंगे। तो ऑब्जर्वेशन लेने के लिए फिर से हम वहीं जाते सिमुलेशन में। सो जैसे हम इसका ले रहे हैं अभी, फर्स्ट ऑब्जर्वेशन हमारा सबसे पहला है ऑब्जर्वेशन 6.64 का, 6.64 है आपके लिए 452 नैनोमीटर वेवलेंथ के लिए, तो वी विल फिक्स इट एट 450 नैनोमीटर फर्स्ट ऑब्जर्वेशन, 452 नैनोमीटर, ओके सॉरी 452 नैनोमीटर, एंड देन वी चूज द नेगेटिव पोटेंशियल अप्लाइड, फर्स्ट फॉर जीरो इट शोज 5 माइक्रो एम्पियर, देन वी वेरी इट इन ए सिमिलर फैशन, 0.1 इट इज 4.38 माइक्रो एम्पियर, 0.2 इट इज 2.98 माइक्रो एम्पियर, 0.3 इट इज 1.6 माइक्रो एम्पियर, 0.4 इट गोज टू जीरो, मीन्स इट इज हैविंग अर्ली सम पोटेंशियल फॉर हाई वेवलेंथ। हाई वेवलेंथ मीन्स less frequency, high wavelength means less frequency, less frequency means less energy of photoelectrons, क्योंकि जितनी कम frequency होगी photon की sorry photoelectron की kinetic energy उतनी कम होगी, जितनी ज्यादा frequency होगी the more frequency of incident radiation the more will be the kinetic energy of electron and we will have to supply more stopping potential, more value of negative potential as stopping potential. So this is 452 nanometer observations. Then second observations we go for 400. Again, फिर से वहीं आ जाइए. It is 0 volt. Then 0.1, 0.2 negative है सारे. 0.3, 4. See भी कितना 3.44. 0.4, 2.59. 0.5, 1.81, 0.6, 1.18, 0.7, it goes to 0. So, इसमें wavelength जो है, the wavelength is low as compared to the previous one, hence the frequency is high. And for high frequency, here stopping potential is 0.7 volt. In earlier case, the stopping potential was 0.4. So, as the frequency increases of incident radiation, incident light, the stopping potential value get increased. And the third observation is for 350. 350 hai. So that was 350 nanometer. Okay. So again, we will go in the similar way. 0 volt stop negative potential, then switch on, it is now minus 0.1 volt and we will get 4.91 microampere, 0.2 it is 4.66 microampere, 0.3 it is 4.26 microampere, 0.4 it is 3.77 microampere, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9, और ये इसमें स्टॉपिंग पोटेंशियल कितने मिला है आपको, लेट अस सी,
माइनस वन. सो अगेन द लेस वेवलेंथ मीन्स हाई फ्रीक्वेंसी. हाई फ्रीक्वेंसी मीन्स हाई एनर्जी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन इंसिडेंट लाइट एंड will be responsible for high kinetic energy of emitted electrons, requires more negative energy on the plate to stop them, or with no current, no photocurrent in the circuit. तो ये आपके observations हो गए हैं second portion के भी. तो आप इसमें अपने जो observation table है उसमें entry कर सकते हैं आप. So when you entry, you will get these observations. So this is table number 2 and this is the frequency variation for constant intensity. Material are chosen sodium with plate area 0.1 centimeter square. Intensity was chosen as 10 watt per meter square. The voltage is varies and corresponding current photocurrent is noted for different frequencies. The frequency will be 6.64 into 10 power 14 hertz. Frequency is 7.5 into 10 power 14 hertz. Frequency is 8.57 into 10 power 14 hertz. The first frequency 6.64 into 10 power 14 hertz will be equivalent to 452 nanometer wavelength. So second frequency is related to 400 nanometer. And the third frequency is related to 350 nanometer wavelength. So these observations are here. Now you can plot it. As I earlier told you, either you can plot on the graph paper choosing the scale and fix the x-axis as voltage, negative voltage, and the y-axis as photocurrent for three different frequencies. The first one is small, then high, and then high frequency. So if you plot it, you will have this graph. आपके पास जो graph आएगा इस तरीके का graph आएगा. Means अब आपको क्या मिल रहा है उसमें जो third observation था photoelectric effect का, that if you fix the photo, if you fix the intensity of the incident radiation, the photocurrent will be same for zero negative applied potential. So zero negative applied potential के लिए जो photocurrent की value है वो same रहेगी. But we will get three different stopping potentials for three frequencies. तो आपकी जो फ्रीक्वेंसी है वन वाली, ये सबसे कम फ्रीक्वेंसी है, तो इसके लिए जो स्टॉपिंग पोटेंशियल आया वो पहले ही मिल गया आपको. दूसरी फ्रीक्वेंसी उससे हाई है तो उसके लिए जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है उससे ज्यादा है. थर्ड के लिए जो और हाई फ्रीक्वेंसी इंसिडेंट रेडिएशन की, उसके लिए जो इलेक्ट्रॉन एमिट हो रहे हैं उनको स्टॉप करने के लिए आपको ज्यादा नेगेटिव पोटेंशियल चाहिए. सो एज यू इंक्रीज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द इंसिडेंट रेडिएशन, the value of stopping potential increases. So we can conclude them like that the kinetic energy on decreasing the negative potential added at the electron capturing plate. जैसे जैसे kinetic energy आपकी decrease होगी तो आपको जो नेगेटिव पोटेंशियल रिक्वायर्ड होगा वो कम होगा. आपका सेकंड पॉइंट जो था इंक्रीजिंग इंटेंसिटी वाला, ये जो ऑब्जर्वेशन थे फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट के, इसको हम एक्सप्लेन करना चाह रहे हैं यहाँ पे, ये वाला सेकंड वाला, ये और ये. सो दीज ग्राफ यू हैव रिप्रोड्यूस्ड. सो दीज ऑब्जर्वेशंस, एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशंस डन बाय हेनरी हर्ट्ज वाज रिप्रोड्यूस्ड यूजिंग this virtual lab. तो उसमें आपने इसको कर लिया फिर, ये पीछे चला गया था this one. So when you increase the intensity at constant frequency, photocurrent increases. So आपने ये चेक किया and you are saying that it is okay now.
we assume that light consists of particles or photons. The third one, on frequency variation at constant intensity, stopping potential increases. More negative potential required to stop photo current for more because the emitted electron will have more kinetic energy. So this third point is also explained. If you assume light consists of particles, so these are the result we can write. The first one is the phenomena of photoelectric effect is studied as a whole. Number two, a graph is plotted between photocurrent and applied potential for various intensities at constant frequency. A graph is plotted between photocurrent and applied potential for various frequencies at constant intensity. So all these three points of photoelectric effect have been achieved. Precautions, if you are doing with physical experiment in your lab, so must check that if you connected the voltmeter or the ammeter, then the wires will not be loosely connected. It should be connected tightly, because loosely connection means it will be a loss of electron. Number two, switch off various appliances when not in use. Actually, what happens that if for a long time it is get open and the lab is over, then it will have some कुछ उसमें जो इंस्ट्रूमेंट खराब हो जाते हैं उसमें कुछ उनकी रीडिंग्स जो है वो एप्रोप्रिएट नहीं आ पाती. तो जब तक आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, एज सून एज यू कंप्लीटेड यूर एक्सपेरिमेंट और यू हैव कंप्लीटेड यूर ऑब्जर्वेशंस, जस्ट स्विच ऑफ द अप्लायंसेस. एंड इफ यू आर डूइंग इट विद वर्चुअल एक्सपेरिमेंट एज वी डिड हियर, तो फर्स्ट चेक whether the flash player installed or you are having the login account to the particular site. So first of all, check this and then login to the link, virtual link. And then one most important thing, whenever you perform the experiment virtual link and you have done in your practical file, then please cite the reference of the virtual link. जो भी आपकी अमृता यूनिवर्सिटी से आप ले रहे हैं या आई आई टी खड़गपुर से ले रहे हैं, तो उनका जो भी वर्चुअल एक्सपेरिमेंट आपने जहाँ परफॉर्म किया उसका साइटेशन होना जरूरी है.